देखो जेसीबी खाई के अंदर उतर चुकी है। दो जेसीबी मिलकर एक ट्रेलर खींचेगी। दो मशीन मिलकर एक ट्रेलर को खींच रही है। मुड़को ये ट्रक निकल रहा है। ट्रक चलो महीना स्टिंग हमें करो। अरे स्टिंग है हमें करा दे। गालो बात है बगाल जाओ। रुको एक मिनट सही करा। हाँ पर मुर्गी काही म्हणून हम तो शेष है कोई एंटी स्टेप नहीं लगी आवाज वो टायर की वो टायर रेडी है स्टेप रेडी नहीं जना बेंड गई ठीक गो बंदे स्ट्रिंग करो ये एंड बढ़ो बढ़ो अरे अपना आटी रागनी निकलना निकल रहा है क्या करें ना बनाटो कोवेट उठाए थोड़ा मिले उठान पड़ी अरे गांव का बंद कर बंद